जी अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे बहन भाई? उम्मीद है कि अल्लाह पाक के फजल करम से सब ठीक हैं। आज की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ निहारी की, बीफ निहारी। तो वो अब मैं आपको मिकदार और क्वांटिटीज़ हर चीज़ों की बताती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बीफ मछली है जो यहाँ पे क्वांटिटी इसकी मैं बता रही हूँ 1.5 किलो है। उसी हिसाब से यहाँ पे 3 से 4 चम्मच अदरक लहसुन के पेस्ट के हैं, और यहाँ पे है 3 से 4 अदद प्याज हैं, और नमक की 2 चम्मच है, लाल मिर्च की भी 1.5 चम्मच है, सूखा धनिया पाउडर 1.5 चम्मच है, हल्दी भी 1.5 चम्मच है, और इसी के साथ यहाँ पे एक पत्ता करी पत्ता है, और दालचीनी इलायची है, और बादिया हताई है, और काली मिर्ची है, और ज़ीरा। ये 400-500 चीज़ें सारी इसमें मिक्स कर ली। वैसे तो ये शान दिल्ली निहारी मसाला और इसमें हर चीज़ मौजूद होती है, और ये मैं भूनने टाइम डालूँगी। और तेल की क्वांटिटी मैं आपको बता देती हूँ। तेल की क्वांटिटी मैं आपको बता देती हूँ, 2 कप के करीब मैं डालूँगी इसमें। तो अब बिस्मिल्लाह करते हैं, शुरू करते हैं अपनी रेसिपी को। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सारा मैं बीफ डालूँगी, और यहाँ पे प्याज शामिल करूँगी, सारी क्वांटिटी मसाले, और अदरक लहसुन पेस्ट, और 2 किलो पानी इसमें शामिल करूँगी। और पानी शामिल करने के बाद इसको मैं अब वेट पे लगा दूँगी 15 से 20 मिनट तक। उसके बाद फिर हम इसको भूनेंगे, अच्छी तरह भून के उसमें दिल्ली निहारी मसाला जो मैंने यहाँ पे निकाल के रखा हुआ है वो शामिल कर। जैसे कि मैंने आपको बताया था 2 कप के करीब यहाँ पे ऑयल भी शामिल करूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्योंकि ये जो मछली होती है ना बीफ की, और इसके अंदर से खुद भी इसका ऑयल घी वगैरह निकल आता है, तो इस हवाले से ऑयल कम इस्तेमाल करें तो माशाल्लाह जायका बहुत अच्छा होगा। और आगे आ रही है बड़ी ईद, तो आपको मज़े मज़े के खाने बनाना सिखाऊंगी और आपके साथ शेयर भी करूंगी। और अब हम जा रहे हैं, 15-20 मिनट बाद हमारी मुलाकात होगी। यहाँ पे देखिए माशाल्लाह हांडी सालन जो है वो अच्छी तरह भून रही हूँ उसको। अब मैं वो मसाला इसमें ऐड करूँगी। जी यहाँ पे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मैं ये मसाला इसमें ऐड करने लगी हूँ। 1.5 किलो में एक पैकेट जाएगा। अगर आप ज़रा स्पाइसी खाना चाहते हैं तो 1.5 भी डाल सकते हैं, 1.5 पैकेट मसाले का, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने घर के मसाले भी ऐड किए हैं, तो इसलिए मैं 1 पैकेट इसमें शामिल किया, ठीक है। अब इसमें घी ऊपर आ जाएगा, वो घी में लहदा फिर पतीली में निकाल के फिर इसमें कॉर्नफ्लोर और जितनी ग्रेवी मैंने रखनी है उतना पानी डाल के ग्रेवी बना लूँगी। जी ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह कितनी अच्छी मैंने हांडी को भून लिया है। ये अब मैं सारा घी ऊपर से उतार लूँगी, लहदा पतीली में डालूँगी। इसमें पानी और कॉर्नफ्लोर शामिल करूँगी। पानी अपने हिसाब से, ग्रेवी अपने हिसाब से बनाएं, जितनी आपने क्वांटिटी रखनी है उसी हिसाब से, ठीक है। और अब मैं ये ऊपर से सारा घी उतार लूँ तो फिर मैं आपको अगला स्टेप दिखाती हूँ। यहाँ पे मैंने देखिए सारा ऊपर से घी उतार लिया है। यहाँ पे देखें ये उतार के रख लिया साइड में। जब मैं बॉल में डालूँगी फिर इसके ऊपर ये तरी के हिसाब से डालूँगी। यहाँ पे देखिए मैंने कॉर्नफ्लोर पानी दोनों चीज़ें मिक्स करके रख ली हैं। अब मैं प्रेशर में डालूँगी, इसको अच्छी तरह पका के फिर आपको दिखाती हूँ। तो कॉर्नफ्लोर मैंने अभी आपको दिखाया था मिक्स करके, मैंने यहाँ पे रखा हुआ था, वो तमाम कॉर्नफ्लोर लिक्विड पानी जो था मैंने इसमें शामिल कर दिया। इसको हल्के हाथों के साथ ऐसे ऐसे हिलाना है ताकि इसमें कोई गुठली ना बने। इरफान वालों का मैंने कॉर्नफ्लोर यूज़ किया है, ये देखें, आप भी यही यूज़ कीजिएगा। देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह कितनी थिक हो गई है। अब आप देख लीजिएगा आपने कितनी थिक हो रखनी है, मैं तो इसी हिसाब से रखती हूँ, देखिए, ठीक है। और कई लोग इसमें आटा यूज़ करते हैं, आटे के जब बनती है उसके थोड़े घंटे 2 घंटे बाद वो पानी लैदा हो जाता है आटे में और ग्रेवी लैदा हो जाती है।
तो इस तरह से जब भी आप बनाएं और आप कॉर्नफ्लोर यूज़ करें, बेशक 3 से 4 दिन भी पड़ी हो तो कभी ख़राब नहीं होगी और ना पानी छोड़ेगी। ये देखिए माशाल्लाह कंप्लीट हो चुकी है। अब मैं बोल में डाल के आपको दिखाऊंगी माशाल्लाह माशाल्लाह, और खा के भी दिखाऊंगी। अच्छी तरह आपने कॉर्नफ्लोर डाल के अच्छी तरह इसको पका लेना है 5 से 7-8 मिनट तक, ठीक है। और अच्छी तरह पक जाएगा कॉर्नफ्लोर तो फिर आप इसको बोल में डाल के सर्व कर सकती हैं। जी माशाल्लाह माशाल्लाह, देखिए बिल्कुल रेडी हो चुकी है। जो मैंने यहाँ पे ऑयल ऊपर से उतार के जो रखा हुआ था वो भी मैंने ऊपर इसके डाल दिया और काली मिर्च भी डाल दिया। आप इसको नान के साथ खाएंगे, परांठे के साथ खाएंगे या खमीरी रोटी के साथ खाएं, बहुत ही ज़बरदस्त और लाजवाब होगा, मज़ा आएगा आपको। और आप इसके साथ अदरक, मिर्चें, नींबू और ब्राउन प्याज किया वो भी आप इसके साथ ऊपर डाल के खा सकती हैं। अभी सुबह सुबह का टाइम है तो इस तरह से मैंने बना ली है निहारी। तो क्या नाम है, अब आप खाएं और बना के मुझे बताएं। मेरे कमेंट्स में एक दफ़ा माशाल्लाह ज़रूर लिख दीजिएगा। और मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और अपनी दुआ में मुझे याद रखिएगा। और अभी मैं ना आपको खा के भी दिखाऊंगी, ठीक है जी। जैसे कि यहाँ पे मैंने आपको कहा था मैं आपको टेस्ट करके दिखाऊंगी। मैं काली मिर्च डाली है और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ प्याज, अदरक और ये लेमन जूस, ठीक है। और अब मैं आपको खा के दिखाती हूँ कैसा बना है और क्या टेस्ट है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ज़बरदस्त कमाल हो गया। आप भी घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे अपनी दुआ में याद कीजिएगा और इसी तरह ही मेरी रेसिपी को फॉलो कीजिएगा। इसी तरह आगे बढ़ी ईद आ रही है, इसी तरह मज़े मज़े के आपको पकवान मिलते रहेंगे। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।